खाना खाने का इस्लामी तरीका। नंबर 1, सबसे पहले दोनों हाथ अच्छी तरह धो लें। नंबर 2, दस्तरख्वान बिछाए। नंबर 3, दस्तरखान पर हरगिज ना बैठें, उसको पैर ना लगाए। नंबर 4, खाना शुरू करने से पहले दुआ पढ़ें, बिस्मिल्लाही वला बरकतिल्लाह। नंबर 5, खाना हमेशा सीधा हाथ से खाएं और खाते वक्त इधर उधर की बात या हंसी मजाक बिल्कुल न करें। नंबर 6, अगर दस्तरखान पर कोई दाना वगैरह गिर जाए तो उसे उठाकर खा लें। नंबर 7, खाना खाते वक्त हर निवाले पर या वजीदू पढ़ने से दिल मजबूत और रोशन होता है। नंबर 8, हमेशा सीधा हाथ से ही पानी पिएं, उल्टे हाथ से खाना पीना शैतान का काम है। नंबर 9, उठने से पहले अपनी प्लेट और उंगलियां अच्छी तरह साफ कर लें ताकि खाना या सालन का एक दाना भी फेंकने में न जाए। नंबर 10, हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करें और दुआ पढ़े, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व साकाहना व जलाना।